नमस्कार, इवनिंग न्यूज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कीर्ति अरोड़ा। सब तो पहला रुख पंजाब वाल दा। संगरूर विच किसानों ने पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के घर बार पिछले 20 दिनों तो धरना खत्म करन दा ऐलान किया है। पंजाब के खेतीबाड़ी मंत्री कुलदीप सिंह धालीवाल ने अपने ट्विटर हैंडल ते एक वीडियो जारी करके ऐलान किया कि पंजाब सरकार ने किसानों दी लगभग सारिया मंगा मान लिया हैं। अज साडे पटियाला दे सतकड़ों से साडे मां जो किसान लीडरां दे नाल सरदार जगिंदर सिंह अगलावा ग्रुप दी जिहड़ी ऑर्गेनाइजेशन है उहदे नाल बड़ी डिटेल दे विच साडी मीटिंग हुई है। मेरे नाल साडे डीसी साहब, एसएसपी साहब, आईसी साहब सारे मीटिंग दे विच शामिल सीगे। उहनां दे नाल पंज मैंबरी उहनां दी जथेबंदी दे सीनियर आगू जिहड़े ओह शामिल सीगे। ਸਾਡੀ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਸਭ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣ ਗਈ ਤੇ ਕੱਲ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਧਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲੱਗਾ। ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਡਿਟੇਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਇਹੀ ਕੁਛ ਸਰਦਾਰ ਜਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ। इस दे नाल ही संगरूर विच सीएम भगवंत मान दे घर दे बाहर बैठे किसान जथेबंदी भारतीय किसान यूनियन दे आगुआं ने भी कुलदीप सिंह धालीवाल नाल एक वीडियो जारी करके 29 अक्टूबर नूं हड़ताल खत्म करन दा ऐलान कीता है। हाँ जी, मुख्यमंत्री साहब नाल साडी खेतीबाड़ी मंत्री साहब नाल साडी मीटिंग हुई धालीवाल साहब नाल। इन्हां ने जिवें दस्सिया वी जिन्नियां मंगां साडियां कल्ली कल्ली मंग ते पहलां डिस्कशन हो के सीएम साहब दी जिहड़ी 7 तरीक दी मीटिंग उहनां ने सहिमती देती सी। बस सिर्फ ये इन्ने के ये लिखती नहीं सी साडे कोल आया, वो लिखती सी सरकार ने सानू देता कल्ली कल्ली मंग दे उत्ते किहड़ी गल किहड़े कदों तक सैटल हो जूगी वो तो साडी सहमति बन गई। तो कल 29 तरीक नूं जिहड़ा सीएम साहब की कोठी मूहरे धरना लग्या होया उहनूं असीं कल नूं चक गए। खबरों में आगे बढ़ेंगे। आबू धाबी और ओमान की राजधानी मस्कट में इन दिनों बड़ी संख्या में भारतीय फंसे हुए हैं। इनमें वहां काम करने गए मजदूर भी शामिल हैं। दोनों जगह पर फंसे भारतीयों में पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश समेत कई अन्य राज्यों के लोग भी शामिल हैं। इन सभी लोगों ने वहां से सुरक्षित निकलने के लिए भारत सरकार से मदद की अपील की है। मस्कट में फंसे पंजाब के लोगों ने मुख्यमंत्री भगवंत मान से भी उनकी मदद करने की मांग की है। मिली जानकारी के मुताबिक फंसे हुए युवकों में 5 युवक पंजाबी हैं। हां जी दोस्तों, सत श्री अकाल। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਰਾਜਪਾਲ ਸਰਕਲ ਇੰਚਾਰਜ ਹਲਕਾ ਨੇ ਸਿੰਗਲ ਆਮਦ ਦੇ ਪੰਜ ਤੇ ਇਹ ਜੀ ਕਾਫੀ ਪਹਿਲਾ ਦੁੱਖ ਸਾਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਮਾਮਲਾ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਕੁੜੀਆਂ ਫਸੀਆਂ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਕਾਫੀ ਬਾਹਰਲੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਖਬਰ ਸੀਗੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿਲਾਸਪੁਰ MLA ਹਲਕਾ ਨਿਹਾਲ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾਂ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਭੇਜੇ। ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਢਵਾਈਆਂ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 10-15 ਅਤੇ ਬਿਹਾਰ ਦੇ UP ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜੀ ਹੋਈ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਫਸ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਵੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੱਕ ਰਾਜਪਾਲ ਜੀ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਵੀ ਉਹ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਵਾਪਸ ਇੰਡੀਆ ਵਾਪਸ ਲਿਆਉਂਦੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸਰਦਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿਲਾਸਪੁਰ MLA ਹਲਕਾ ਨਿਹਾਲ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਚੁੱਕਿਆ ਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਾ ਆਪਣੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਭੇਜਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੋਨ 'ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਾਇਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਜਲਦੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆਉਣਗੇ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ। ਜਾਣੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਮਾਸਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਗਏ ਸੀਗੇ ਵਿਜਿਟ ਵੀਜ਼ਾ 'ਤੇ, ਵਿਜਿਟ ਵੀਜ਼ਾ 'ਤੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਵਿਜਿਟ ਵੀਜ਼ਾ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਫਸ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ। ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਜਿਟ ਵੀਜ਼ੇ 'ਤੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਅਪਲਾਈਮੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਰਾਜਪਾਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇ। ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਖਾਣੇ ਦੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਭਾਅ ਜੀ, ਅੱਠ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਖਾਣੇ ਪੀਣ ਦਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਲਿਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕੰਪਨੀ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ 1 ਲੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ 60,000 ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ 30,000 ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ।
ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਉੱਥੋਂ ਪੈਸੇ ਲਾ ਕੇ ਆਏ ਭਾਈ ਜੀ, ਹੁਣ ਉਹੀ ਪੈਸੇ ਸਾਤੋਂ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਮੰਗਵਾ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਇੰਨੇ ਹੀ ਪੈਸੇ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਦੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗੂਗਾ। ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਗਰੀਬ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੈਸੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਮਾਸਕਟ ਪਸਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਫੈਨ ਪਿਆ ਵਾ ਅਤੇ ਫੈਨ ਕਲੀਅਰ ਕੰਪਨੀ ਕਰਵਾ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਹੁਣ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਉਨਾ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾਗਾ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਡਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਤਾਂ। ਰਾਜਪਾਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਆ ਵੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇ। ਆ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਫਸੇ ਹੋਏ ਆ ਸਾਰੇ ਮੁੰਡੇ ਆ ਜੀ। खबरों को आगे बढ़ाएंगे। आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल द्वारा भारतीय करेंसी की एक तरफ माता लक्ष्मी और गणेश जी की फोटो छापने के बयान को लेकर सियासत गर्मा गई है। श्रोमणि अकाली दल के प्रवक्ता विनरजीत सिंह गोल्डी ने मीडिया से मुखातिब होते हुए आम आदमी पार्टी के एक हिंदू वोट कार्ड खेलना बताया है। गोल्डी ने कहा कि हिमाचल और गुजरात दोनों हिंदू स्टेट हैं, इसीलिए अरविंद केजरीवाल द्वारा इस मौके पर ये बयान जारी किए गए हैं। श्री अरविंद केजरीवाल जो आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय कन्वीनर हैं, उनका हमेशा जो राजनीति रही है ना, वो बहुत निचले स्तर की करते हैं। वो किसी बात पे भी किसी हद तक जा सकते हैं अपनी राजनीति की भूख मिटाने के लिए। आज वो बात कर रहे हैं हमारे धर्म गुरुओं की, आज वो बोल रहे हैं श्री गणेश जी की, माता लक्ष्मी की पिक्चर लगनी चाहिए। क्या केजरीवाल साहब आपको नहीं पता कि जितने ये करेंसी नोट्स हैं ये कसाई की दुकान पे भी चलते हैं, ये शराब की दुकान पे भी चलते हैं और ये बाज़ारों में पता नहीं कहाँ कहाँ पे चलते हैं? और क्या इस नोटों को ये हमारे धार्मिक गुरुओं के चिन्ह लगे हुए, तस्वीर लगी हुई ये नोट जो हैं, जब बाज़ार में जाएंगे तो कैसा लगेगा? और दूसरी बात, ये चीज़ इनको सोचनी चाहिए अपनी राजनीति, क्योंकि आज गुजरात में इलेक्शन है, आज हिमाचल में इलेक्शन है, अपनी इलेक्शन के लिए उन मुद्दा बनाने के लिए इनको, क्योंकि दोनों अगर देखा जाए तो दोनों हिंदू स्टेट्स हैं, तो दोनों में आज की राजनीति चमकाने के लिए, अपनी वोट बैंक को बटोरने के लिए, हिंदू कार्ड प्ले करने के लिए ये इन्होंने एक चाल चली है और इसके अलावा कुछ नहीं है। एक केजरीवाल की जो गेम है वो एक डर्टी गेम है, हमेशा जो डर्टी गेम प्ले करते हैं दूसरे धर्मों के लिए भी गुरु। हाँ देखिए, आज के टाइम में अगर आप बात करते हैं, आज हिंदू धर्म की आप श्री गणेश जी की या माता लक्ष्मी की पिक्चर लगाने की बात करते हैं, तो कल को हमारा हिंदू है, सिख है, ईसाई है, मुस्लिम है, देश में तो बहुत लोग हैं इस पे, तो सब बोलेंगे कि धार्मिक गुरुओं की तस्वीर लगनी चाहिए, किस किस को मना करोगे आप? तो ये धार्मिक कार्ड जो है ये खेलना आज की बात नहीं है। आज पंजाब को अगर केजरीवाल ने पहले दिल्ली वाला कार्ड पंजाब में चलाया, आज पंजाब को बेच के वो हिमाचल और गुजरात की इलेक्शन लड़ रहे हैं और इसके अलावा कुछ नहीं है। सिंपल एक लफाफेबाजी है। मैं सबको बोलना चाहता हूँ कि केजरीवाल से बड़ा फ्रॉड आदमी इस देश में, दुनिया में नहीं है, और जो गेम ये चलते हैं आम आदमी पार्टी वाले, इससे गंदी गेम कोई नहीं खेल सकता। पंजाब विच पिछले 5 दिनों विच पराली साड़न के मामले विच भारी वाधा होया है। संगरूर, पटियाला, फतेहगढ़ साहिब, मोगा, मुक्तसर, फिरोजपुर, बठिंडा, लुधियाना, बरनाला और खन्ना विच पंजाब दे ओ जिले हन जिते हुण तक सिर्फ 50% ही पराली सड़ाई गई है। तो ज्यों ज्यों फसलों की कटाई वधदी जा रही है त्यों त्यों पराली सड़न के मामले भी वधदे जा रहे हैं। पराली साड़न नाल निकलन वाले खतरनाक चिट्टे धुएं कारण पंजाब के कुछ शहरों का एयर क्वालिटी इंडैक्स भी लगातार बदल रहा है, पर हवा की दिशा कारण यह चिट्टे धुएं का असर दिल्ली NCR ते उत्तरी भारत के होर इलाकों से ज़्यादा पैन लग गया है। पंजाब में पिछले 5 दिनों में लगातार पराली जलाने के मामले बढ़ चुके हैं। 5,000 के आसपास मामले सामने आए हैं। कुछ इसी तरह से ही जो पराली है उसको आग लगा दी जाती है और उसके बाद जो किसान हैं वो चले जाते हैं अपने खेतों से। आप देखिए, अभी भी यहाँ पर पराली को आग के हवाले किया गया है और जो किसान हैं वो यहाँ से जा चुके हैं। अगर हम 22 से लेकर 27 अक्टूबर यानी सिर्फ 5 दिन की बात करें तो इसी दौरान पराली जलाने के 5,000 से ज़्यादा मामले पंजाब में सामने आ चुके हैं। और आप देखिए, पराली जलने के बाद धुआं जो है वो किस कदर बढ़ रहा है और हवा का जो रुख है वो भी इस तरह से है कि ये पूरा जो धुआं है वो उत्तर भारत को जाकर अफेक्ट करेगा, वहाँ पर प्रभावित करेगा, दिल्ली पे भी इसका असर होगा। पहले ये माना जा रहा था कि दिवाली पर जो पटाखे जलाए जाते हैं उसकी वजह से ही प्रदूषण बढ़ता है, लेकिन ये तस्वीरें आप देखिए, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो पराली जलाने के मामले लगातार पंजाब में हो रहे हैं उससे सफ़ेद धुएं की ऐसी चादर पसरी पड़ी है। हालांकि किसान ये दावा कर रहे हैं कि
उनके पास पराली को जलाने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है, इस वजह से उन्हें मजबूरन पराली जलानी पड़ रही है। लेकिन असल हकीकत यह है कि पंजाब में लगातार पराली जलाने के मामले बढ़ रहे हैं, और अगर हम पूरे सीज़न की बात करें, इस पूरे जो धान की यहाँ पर फसल लगाई गई है उसके बाद जो कटाई हो रही है, उसमें अब तक 8,000 से ज़्यादा पराली जलाने के मामले पंजाब में सामने आ चुके हैं, और यही जो प्रदूषण की एक बड़ी वजह बन रहे हैं। पराली साड़न बारे पंजाब दे किसानां दियां अपनियां दलीलां हन। उन्हां दा कहना है कि जेकर पंजाब सरकार वल्लों पराली दे प्रबंधन लई पिंडां दियां पंचायतां नूं मशीनां भेजियां जा रहियां हन तां उन्हां दी गिनती बहुत घट है, अते ना ही पंजाब सरकार ते ना ही केंद्र सरकार पराली दे प्रबंधन लई झोने दी फसल दी कॉपी दे रही है। अजे विच किसानां कोल इन्ने पैसे नहीं हन कि ओह अपने खेतां विच लेबर लगा के पराली दा प्रबंधन करवा सके। किसानों ने यह भी कहा कि संगरूर दे लहरगागा विखे जो पराली नाल बनया गैस प्लांट लगाया गया है उसनू पूरे पंजाब विच खोलिया जावे तां जो किसान आसानी नाल उत्थे ही पराली दे सकन ते किसानों नू पराली ना साड़नी पवे। जिहड़ी सरकार कहिंदी सी असीं मशीनरी हरेक जिमीदार दे पिंडां च भेजूंगे, बिल्कुल नहीं भेजी। जिहड़े कि कुछ प्लांट ने साडे जिद्दां सरसीणी है वह खुद आप मशीनां ला के कर रहे ने, वो भी बहुत घट है क्योंकि जिहड़ियां सरकारां कहिंदियां होर आ करदियां होर है। एक इह सरकार नहीं, पहलां भी सरकारां जिहड़ियां हैगी सी इह किते किसानी वास्ते जां होर जिमीदार जिहड़े अपने मजदूर हैं जां छोटी दुकानां वाले हैं उन्हां बारे कुछ नहीं सोचदी, सिर्फ इन्हां ने अपने जेबां भरने वास्ते अगे आ जांदे आ, मिनिस्टर बनते हैं, MLA बनते हैं। इसलिए असीं आम पार्टी जो सरकार है जिसनूं भी बेनती करते हैं कि अगे तो हुण तां चलो जीरी का सीजन भी खत्म हो चुका है, 5-7 दिन का रह गया, अगे तो जे तुसी मशीना हर पिंड च 1-2 मशीना पिंड च भेजो, असी बिल्कुल भी जिन्हें किसान है पराली नूं अग नहीं लाणगे। जिहड़ी हुण इस बारी भी बहुत घट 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 20% अग लगी है, 80% बिल्कुल नहीं लगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के सूरजकुंड में राज्यों के गृह मंत्रियों के 2 दिवसीय चिंतन शिविर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपना संबोधन दिया है। इस दौरान PM ने कहा कि कानून व्यवस्था को बनाए रखना 24 घंटे चलने वाला काम है, लेकिन किसी भी कार्य को बेहतर ढंग से करने के लिए हमें निरंतर प्रक्रियाओं में सुधार करना होगा। उन्होंने कहा कि हर राज्य को एक दूसरे से सीखना होगा। वहीं PM ने नक्सलवाद का मुद्दा उठाया और कहा कि हमें हर प्रकार से नक्सलवाद को पराजित करना होगा, चाहे बंदूक वाला हो या कलम वाला, सभी का काट निकालना पड़ेगा। अनेक दशकों से चली हुई चीजें हैं, इसका बहुत उपयोग है। स्कूल कॉलेज में भी इसको हमने सिविल डिफेंस से विषय हो, प्राइमरी हेल्थ वाले विषय हो, ये जो चीजें होती हैं जो पहले भी करते थे हम लोग, फायर फाइटिंग की व्यवस्था पहले भी करते थे, इसको हमने सहज स्वभाव बनाना चाहिए। और मैंने तो कहा है हर नगर पालिका महानगर पालिका में सप्ताह में एक दिन किसी स्कूल में जाकर के फायर फाइटिंग के क्षेत्र के लोग और पुलिस ने जाकर के ड्रिल करनी चाहिए, तो स्कूल के बच्चे देखेंगे तो उनका भी एजुकेशन हो जाएगा, जो सिस्टम है वो भी उनकी ड्रीम और प्रैक्टिस होती जाएगी। अगले हफ्ते दूसरी स्कूल, फिर एक स्कूल का 10 साल में एक बार बारी आएगी बड़े शहर में तो। लेकिन हर पीढ़ी को पता चलेगा भाई सिविल डिफेंस के संबंध में, फायर फाइटिंग के संबंध में ये सारी ड्रिल नागरिकों को करनी होती है, आपको भी एक बहुत बड़ी ताकत मिलेगी जी, ये सहज रूप से करने वाला काम है। साथियों, बीते वर्षों में आतंक के ग्राउंड नेटवर्क को ध्वस्त करने की मैं सभी सरकारों ने बहुत जिम्मेवारी के साथ उसकी गंभीरता को समझ करके कुछ न कुछ करने का प्रयास किया है। कहीं पर शायद सफलता पहले मिली हो, कहीं देर से मिली हो, लेकिन हर एक को इसकी गंभीरता में आज समझाना पड़े ऐसा नहीं है। अब हमें ताकत को जोड़ करके इसको हैंडल करना है जी। इसी प्रकार नक्सलवाद के हर फॉर्म को हमने पराजित करना पड़ेगा जी। जम्मू के रेलवे स्टेशन के टैक्सी स्टैंड में 18 डेटोनेटर वायर और विस्फोटक सामग्री मिलने के बाद जम्मू के रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड और जम्मू के भीड़भाड़ वाले इलाकों में सुरक्षा बलों की तरफ से पैनी नजर रखी जा रही है ताकि आतंकियों की कोई भी साजिश कामयाब ना हो सके। ऐसे में तमाम संवेदनशील इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया है।
वहीं जम्मू में आज रेलवे स्टेशन में पुलिस डॉग यूनिट सुरक्षा बलों की तरफ से बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन चलाया गया। हर ट्रेन की बारीकी से जांच की जा रही है और हर आने जाने वाले व्यक्ति पर पैनी नजर रखी जा रही है। इस समय मैं मौजूद हूं जम्मू के रेलवे स्टेशन में। जिस तरीके से एक बैग के अंदर 18 डेटोनेटर और वायर मिलते हैं, उसके बाद जम्मू के कई संवेदनशील इलाकों में सर्च जो है वो शुरू किया गया है। यहां पर हम जम्मू तवी रेलवे स्टेशन पर मौजूद है और आप देखिए कि जीआरपीएफ के जवान हर एक चीज़ को यहाँ पर बारीकी से जांच कर रहे हैं। यहाँ पर जम्मू कश्मीर पुलिस के साथ साथ जो जीआरपीएफ के जवान हैं वो यहाँ पर तैनात हैं। और यहाँ पे आप देखिए कि किस तरीके से रेल के अंदर जो रेलवे स्टेशन में जो ट्रेन है उसके अंदर किस तरीके से सर्च किया जा रहा है। हर एक गाड़ी को यहाँ पर बारीकी से खंगाला जा रहा है और यहाँ पर देखिए कि किस तरीके से जो सर्च है वो यहाँ पर किया जा रहा है। आपको बता दें कि कल जिस तरीके से एक बैग के अंदर कुछ संदिग्ध 18 डेटोनेटर दो डब्बों के अंदर वैक्स जैसा एक एक्सप्लोजिव मिलता है, उसके बाद जम्मू पुलिस जो है वो यहाँ पर उन इलाकों में सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशन चला रही है। उन इलाकों में जो काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील इलाके हैं वहाँ पर सर्च कर रही हैं, चाहे वो जम्मू का रेलवे स्टेशन हो, चाहे वो जम्मू का बस स्टैंड हो या फिर कई भीड़ भाड़ जैसे इलाके। और आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि किस तरीके से जम्मू रेलवे स्टेशन पर जो डॉग स्क्वाड हैं, जो यहाँ पर पुलिस है, सीआरपी जो यहाँ पर पुलिस है वो किस तरीके से सर्च कर रही है। हर एक जवान जो है वो यहाँ पर लगातार खंगालने की कोशिश कर रहा है कि कहीं यहाँ पर कोई संदिग्ध सामान या फिर संदिग्ध बैग तो नहीं रखा गया। हर एक चीज़ की यहाँ पर बारीकी से जाँच की जा रही है। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं। आपको बता दें कि इससे पहले जिस तरीके से उधमपुर के अंदर बस स्टैंड में एक ब्लास्ट होता है, उसके बाद हालांकि जम्मू पुलिस जो है पूरी तरीके से अलर्ट होती है, लेकिन कल जिस तरीके से एक संदिग्ध बैग जो है रेलवे स्टेशन के टैक्सी स्टैंड में मिलता है और एक बड़ी आतंकी वारदात को नाकाम करती है पुलिस, इससे साफ जाहिर होता है कि कितनी ज़्यादा अलर्टनेस जो है जम्मू कश्मीर पुलिस की जो यहाँ पर खास तौर पे संवेदनशील इलाकों में देखने को मिल रही है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज लद्दाख पहुंचे, जहां उन्होंने लेह में श्योक सेतु समेत बीआरओ के 75 बुनियादी ढांचों परियोजना का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने इतनी बड़ी संख्या में एक साथ प्रोजेक्ट लॉन्चिंग को रिकॉर्ड बनाया। रक्षा मंत्री ने कहा कि हमारी सरकार की योजना अधिक से अधिक सीमावर्ती इलाकों को कॉन्टैक्ट करने की है और वहां रहने वाले लोगों में विश्वास की भावना विकसित करने की है। राजनाथ सिंह ने कहा कि 6-7 सालों में बीआरओ ने जो उपलब्धियां हासिल की हैं वो अपने आप में अभूतपूर्व हैं। खबरों के दौर में आज बस इतना ही। अभी वक्त हो गया है आपसे इजाजत लेने का। अपने राज्य से जुड़ी हर खबर के लिए आप बने रहिए TV9 पंजाब हिमाचल के साथ और देखते रहिए इवनिंग न्यूज़। नमस्कार।